इंग्लिश में 5 वोवल्स होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू। आज हम ए से बनने वाले वर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे। C A T कैट, B A G बैग, F A N फैन, H A T हैट, B A T बैट, C A N कैन, J A M जैम, V A N वैन।